तो आज हम करेंगे 40,000 रुपए के अंदर एक पीसी बिल्ड। प्रोसेसर जो हम यूज करेंगे वो होगा i5 का 4th जनरेशन, जो कि आपको पड़ेगा 6,000 रुपए का। इसमें आपको 4 कोर और 4 थ्रेड्स मिलते हैं। मदरबोर्ड जो हम यूज करेंगे वो होगा Asus का H81, जो कि आपको पड़ेगा 6,000 रुपए का। रैम इसमें हम यूज करेंगे DDR3 की 8GB, जो कि आपको पड़ेगी 2,000 रुपए की। एक सिंपल सा टावर केस यूज करेंगे जो कि आपको पड़ेगा 1,500 रुपए का। 128GB की SSD और 500GB की हार्ड ड्राइव यूज करेंगे, ये दोनों आपको पड़ेंगे 5,000 रुपए की। 400 वाट की PSU यूज करेंगे जो कि आपको पड़ेगी 4,000 रुपए की। बाकी पीछे बचे हमारे पास 16,000 रुपए, उसके अंदर हम बाय करेंगे ग्राफिक्स कार्ड। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हम बाय करेंगे वो होगा AMD का RX 560 4GB। अगर आपको AMD बाय नहीं करना तो आप बाय कर सकते हैं Nvidia का GTX 960 2GB। ये दोनों कार्ड आपको 16 से 17,000 रुपए के मिल जाते हैं। इसी तरह की बहुत सारी पीसी बिल्ड मेरे YouTube के ऊपर अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हैं और सब्सक्राइब करना मत भूलना।